demand from all our sister organizations, and the poem should be in English so that we don't have to get it translated, which I know believe costs a lot. So that is why we decided to hold this program in English. If there is any, if you don't feel or understand anything, please just cut us off and I'll explain. Thank you so much, everyone, for being here. Now, for the starting of the talk, I would like to call Happy on reciting from the Holy Bible. हेलो एवरीवन, हम कलाम की तस्वीर में सब खड़े हो जाएंगे अपने कदमों पर और ज़बूर 100 पढ़ेंगे। ऐ अहले ज़मीन, सब खुदावंद की हुज़ूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुज़ूर हासिल हो। जान रखो कि खुदा ही खुदावंद है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं, हम उसके लोग और उसकी चरागाहों की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो, उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक करो, क्योंकि खुदावंद भला है और उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी कुछ दर कुछ कायम रहेगी। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। आए हम सब अपने सरों को झुकाएंगे और मसीह के नाम में दुआ करेंगे। ऐ जिंदा आसमानी खुदावंद यीशु, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू जिंदा खुदा है, तू हमसे मोहब्बत करता है, प्यार करता है। तेरे रहम के लिए खुदावंद यीशु हम शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद यीशु तुझे पुकारते हैं, तुझे धन्यवाद कहते हैं। जलाली खुदा, तेरे जैसा कोई खुदा नहीं, तेरे जैसा कोई माबूद नहीं खुदावंद यीशु। सिर्फ तेरे आगे सब झुकाते हैं क्योंकि तू इस लायक है कि तेरी शुक्रगुजारी की जाए। तेरा नाम बुलंद है खुदावंद यीशु, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद यीशु आज के दिन के लिए जो तूने आज हमें बख्शा खुदावंद यीशु। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और तुझे पुकारते हैं खुदावंद यीशु। तेरा नाम जलाली है, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद यीशु इस प्रोग्राम के लिए, इन सब के लिए जो इसमें शामिल हुए हैं, इन सब के लिए दुआ करते हैं खुदावंद यीशु कि आज हम इधर से कुछ सीख कर जाए और तेरे नाम को जला दे खुदावंद यीशु। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तू ही खुदावंद यीशु हमें राह दिखाता है खुदावंद यीशु। आज का प्रोग्राम खुदावंद यीशु हमारी जिंदगियों के लिए बाबरकत हो खुदावंद यीशु। तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। Today we are all here to give honor to our Christian Ethnics Powerlifting Girls. They truly are pride of Pakistan Christian community. They are not only representing the nation but creating history, but are also an inspiration for youth. They have created history by becoming the first four sisters to participate in Asian Powerlifting and Bench Press Championship in Dubai and won 4 medals. These powerful girls' names are Twinkle Suhail, Maryam Suhail, Sibal Suhail, and Veronica Suhail. And we also warmly welcome to our honorable Chief Guest Bishop of Lahore, Reverend Nadeem Kamran, and Guest of Honor, CEO National News Nama, Amjad Javed. Please give a huge round of applause. Now I would like to for speech Sania, come on the stage. Don't say you are not important. It simply isn't true. The fact that you were born is proof the universe has a plan for you. The path may seem unclear right now, but one day you will see that all that came before you and me was truly meant to be. The book of life is one that you are writing. That's all you need to know. Each day you are alive is meant to be a bestseller.
So be proud of who you are. Your character is important. In this book, you are the star. Thank you so much. Now I would like to call Ramesh John to present a song. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome. Thank you. Ramesh, thank you very much. ये जो सॉन्ग है हम होंगे कामयाब एक दिन ये आपने सुना होगा कई मूवीज में भी आया है ये दिस यूज टू बी एन SCN एंड YMCA सॉन्ग आज से कुछ 200 साल पहले तो उसके बाद ये अभी तकरीबन मोस्टली NGOs और CMO यूज करती हैं तो ओरिजिनल राइटर इसका ये नहीं किसी को भी पता कौन है लेकिन ये है कि इट इज़ वेरी मच पार्ट ऑफ आर टीम और उसकी वर्डिंग कौन सी है हम होंगे कामयाब एक दिन आई थिंक इट्स वेरी मच फिट्स दीज यंग गर्ल्स जिनको मैं अभी एवरीथिंग सारी हॉटस्पॉट हुई हुई है चीज़ें डिस्टर्ब हुई हैं So the plan was to ask you to come on stage and we'll give you bouquets. The bouquets are on their way. Don't worry. If you will just stand to so that the people can see you, meet you, and perhaps in the meanwhile, before we do that, aap mein se who's the best one of you to speak? Explain your problems. Explain the issues. What are your issues? You would like to know. देखिए देर आर मैंने पावर पाकिस्तान लेकिन कोशिश मेरी यही थी क्योंकि पावर का ही मसला होता है ना हमारे यहाँ ये पावर का ही मसला था तो ट्रैफिक की आई बात थी और पावर की है लेकिन ये बच्चे भी पावर लिफ्टिंग ही करती हैं जो अगर देखा जाए तो जरूर है एंड आई बिलीव के इट इज़ अ ग्रेट एफर्ट अगर ये इसको आप रियलाइज करें आपने बहुत सारी आई थिंक मूवीज भी बनी हुई हैं इसके ऊपर पाकिस्तान में या इंडिया में या हमारे खत्ते में एथलीट्स किस तरह स्ट्रगल करते हैं तो हमारी ये बच्ची कौन सी हैं जैसे ये वेट लिफ्टर्स भी हैं रेसलिंग में भी हैं और कबड्डी में भी हैं कबड्डी की कौन है आप पहले कबड्डी और ये चैम्पियंस इन द राउंड राइट और बहुत सारे एशियन लेवल पे कॉमनवेल्थ लेवल पे और वर्ल्ड लेवल पे दे आर विनर्स और दे हैव वन गोल्ड मेडल्स और सिल्वर मेडल्स और बाकी जो रेल्स हैं मेरा ख्याल है कि And through our media friends here and through our personally as well, we will request her to meet all of you. I think she'll be doing that most often. Whenever she feels like in a couple of days or whatever. But we need you to tell us what are the issues and how we can help you and highlight your issues. Then we ask Bishop sir to bless you. They are going to Hong Kong and then they are going to USA. USA, what is the championship in USA and what is the thing in Hong Kong?
perform. Please tell us, and we will account for looking at the what role the YMCK plays in having them in Hong Kong or in the university. We will do that. We will do our best. Good afternoon, everyone. First of all, especially thanks for YRC and especially Bishop Kamla. I'm very thankful today. And my English is not here. And my sisters, Sidon Sule, Vilanka Sule, Vilanka Sule. Now, Charo Penemi Bari Gorda Lab, those are the Kara. This is how Charo Penemi participated in here. और पार्टिसिपेट करने के अलावा और जो इसका भी बनाया था उन्होंने मेडल्स भी लिए पूरे वर्ल्ड में अभी तक रेयर सिस्टर्स जो पॉपुलर क्रिकेट में है कोई भी नहीं है आई थिंक कि अदर गेम्स में भी नहीं है सिर्फ वो सेलिना विलियम और वो दोनों बहन है और इस चीज़ के लिए मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ स्पेशली थैंक्स फॉर माई पेरेंट्स उनका खुदा के बाद उनका बेहद शुक्रगुजार हूँ क्योंकि उनकी ये एफर्ट थी कि अगर मैंने खुद रिपीट करना चाहता था मेरे वाले साहब तो मुझे मौका नहीं मिला तो मैंने बच्चों को आगे आने का मौका दिया तो आज हम लोग जो भी कुछ है वाले की वजह से अपने वाले साहब मदर है स्पेशली मेरे एल्डर ब्रदर आदिल साहब उसका बहुत ज़्यादा इसमें कैरेक्टर है उन्होंने वो हमारे साथ ही ट्रेनिंग वगैरह करते थे कुछ इस तरह की ऑर्डर्स थी जिसमें उन लोगों को उसको बैकअप करना था तो हम इस कॉल करेंगे तो मैं उनकी भी बेहद शुक्रगुजार मेरा अपना वेट 72 किलो है और मैंने 240 kg वेट उठाया जिसमें सिंगापुर से मुझे 4 गोल्ड मेडल मिले और उसके बाद हम चारों बहनों ने 2018 में एशियन पावर लिफ्टिंग जो कि दुबई में हुई थी उसमें हम चारों बहनों ने बड़े को बनाया 2 गोल्ड मेडल और 2 ब्रॉन्ज मेडल ले लिए और ISPR की तरफ से हमें प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजा गया है और अभी मेरी ख्वाहिश है कि मुझे पाकिस्तान की तरफ से क्योंकि मैंने अभी तक कंटिन्यूसली जितने भी मेडल्स लिए हैं वो गोल्ड मेडल लिए हैं कोई भी मेरे पास सिल्वर या ब्रॉन्ज नहीं है इंटरनेशनली तो मेरी ख्वाहिश है कि मुझे तमगा इम्तियाज से नवाजा जाए और ये मैं अपील भी करूँगी जितने भी मुझे देख रहे हैं क्योंकि मैं डिजर्विंग हूँ अगर कोई और है तो आप उसको भी दें पर मैंने 6 गोल्ड मेडल लिए और अभी हाल ही में हम लोग एक सिस्टर जो विरोनिका स्वेर है वो हांगकॉन्ग जा रहे हैं वर्ल्ड की यूनिवर्सिटी कप में जिसमें गोदाम के फजल से उनके मेडल्स भी आ रहे हैं और अगर वो जाती हैं तो मेडल्स लेकर आएंगे और वो माइग्रेशन कम्युनिटी के लिए ये बात से फकर बात है कि हम लोग पूरे वर्ल्ड में अपने जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसको रिप्रेजेंट करके हम मेडल्स भी लेकर आते हैं साइबर जो है लोग हैं ऑस्टिन टेक्सास वो जो कि IPF की तरफ से वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप होने जा रही है ऑस्टिन टेक्सास अमेरिका उसमें हम लोग पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं ये एक यूनिक वर्ल्ड रिकॉर्ड है क्योंकि अभी तक पावर लिफ्टिंग में कोई किसी भी गर्ल्स ने वर्ल्ड में पार्टिसिपेट नहीं किया तो मैं बेहद ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी हमारे जितने भी इदारे देख रहे हैं हमें कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाइज किया जाए स्पॉन्सर किए जाए ताकि हम अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी और पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा मेडल विन कर रहे हैं और आगे भी आने वाले वक्त में बहुत ज़्यादा मेडल विन करके पाकिस्तान के और क्रिश्चियन कम्युनिटी का नाम रोशन कर सकें और मैं अगेन सबसे ज़्यादा बहुत शुक्रगुजार हूँ आज YMCK हम चारों सिस्टर्स को एज आ अम्बेसडर एज अपना मेम्बर YMCK की तरफ से बनाया और आज ये सेरेमनी की उसके लिए मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ एंड अगेन फिर से मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ बिशप कामना की कि थैंक यू वेरी मच आपने हमें यहाँ पर बुलाया और इसके साथ साथ हम लोग स्टडी भी करते हैं मैं MSc स्पोर्ट्स साइंसेज के स्टूडेंट हूँ विरोनी के MSc स्पोर्ट्स साइंसेज कर रही है साइकिल से डाइटिंग कर रही है और मरियम से भी फर्दर में कंटिन्यू अपनी स्टडी कर रहे हैं इस ये लास्ट में बात इसी के बताना चाह रही हूँ कि मेरे वालदैन ने हमें स्पोर्ट्स में ज़रूर अप्लाइज किया है हम लोगों को आने का मौका दिया पर उन्होंने हमारी स्टडी को साथ साथ कंटिन्यू रखा है और ये जो हमारी यूथ है मैं उसको यही मैसेज देना चाहूँगी कि आप अपनी स्टडी और स्पोर्ट्स को आगे कंटिन्यू रखें क्योंकि आने वाले वक्त में अच्छी माएँ और अच्छी बहनें और अच्छे हम लोग इसी तरह ही बन सकेंगे थैंक यू वेरी मच नाउ आई वुड लाइक टू कम ऑन स्टेज
सिमल सुहेल टू से समथिंग फ्यू वर्ड्स। उसी में आप सबको मेरा सलाम। थैंक यू सो मच बिशप जी आपका, YMC का, कि उन्होंने हम लोगों को अपना जो है वो मेंबर बनाया, और आज ये प्लेटफॉर्म और यहाँ आके बहुत ज़्यादा खुशी फील हो रही है। और जैसे कि ट्विंकल ने बहुत सारी चीज़ें जो हैं एक्सप्लेन कर दी हैं, और इसके साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगी कि बेसिकली एक पहलवान पालना बहुत मुश्किल होता है। हमारे घर में चार पहलवान हैं, तो इस सब को बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है डाइट को लेकर चलना, क्योंकि मैंने वेट कम करना होता है, मेरी डाइट सबसे डिफरेंट होती है और बहुत ज़्यादा अलग है। ट्विंकल ने वेट, इन तीनों ने वेट गेन करना होता है, इनकी अलग है। तो मदर जो हैं उनका बहुत ज़्यादा रोल है, वालिद साहब अकेले हैं, और इनके साथ मेरा भाई आदिल जो के लेकर चल रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। उसके साथ साथ मैं ये बताना चाहूँगी कि हमारी जो पावर लिफ्टिंग है वो नॉन ओलंपिक गेम है, इसकी वजह से जब भी हम लोगों को पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ता है वो अपने ऑन पे जाना पड़ता है, जिसके लिए अकोमोडेशन हो गई, टिकट हो गई, एंटी डोपिंग फीस हो गई, ये सब कुछ खुद अरेंज करना पड़ता है। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है, क्योंकि लास्ट मोमेंट तक जो है वो स्पॉन्सरशिप नहीं मिल पाता हम लोगों को। जब स्पॉन्सर होएगा, हम लोग फ्रीली ट्रेनिंग करेंगे, तो हम लोग और ज़्यादा जो है वो बेस्ट दे सकते हैं पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग जो है विरोनिका जा रही है, उसका हांगकांग का जो है इवेंट 2 मई को है, अभी तक कोई भी स्पॉन्सर नहीं मिल सका, और जबकि अगर वो जाती हैं तो खुदा के फजल से वो मेडल लेकर आएंगी। मैं और ट्विंकल जा रहे हैं, एनी हो, मतलब कहने की बात यह है कि कोई भी स्पॉन्सर नहीं है। मेरी आप सबसे यही अपील है जो मुझे देख रहे हैं, आप लोग हम लोगों को स्पॉन्सर करें, ताकि हम लोग और हम जैसे जितने भी लोग हैं वो पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकें। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू। अमजद जवेद खान टू रिसीव अ बुकिंग। Please come on stage, Ramesh John, to present a bouquet. आज सुबह भी मैं समझता हूँ कि मैनुअल साहब की जो एक यूनिक अप्रोच है वो हमारे सामने आती है। अदरवाइज बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनका ताल्लुक ही गेम्स के साथ है, और वो शायद अपनी जिम्मेदारियाँ उस तरह से नहीं निभा रहे। और मैं अभी चंद दिन पहले भी अपना बैतलहम दो चक में था, और कुछ दिन पहले क्लार्काबाद में भी था, तो ईस्टर्न में भी वहाँ पर कुछ कबड्डी के मैचेस और क्रिकेट के मैचेस करवाए गए। तो मैं सोच रहा था कि क्यों ना हम ऐसे ग्राउंड्स बनाएं पिंडों में, शहरों में, जहाँ पर हमारी बेटियाँ और हमारे बेटे खेल सकें। अब हम सभी अपनी अपनी जगह पर खिला और शिकवा करते हैं अपने बच्चों के साथ, कि हमारे बच्चे सारा दिन टेलीफोन पर या फिर लैपटॉप पर या किसी और ऐसी
मशीन के साथ वो मसरूफ रहते हैं, लेकिन गेम्स में पढ़ाई में इस तरह से वो तवज्जो नहीं देते। अनफॉर्चुनेटली जिस तरह से चर्च को इदारों को मिलकर काम करना चाहिए था, हम उस तरह से नहीं कर पाए। तो इसलिए मैं हमेशा उस पॉजिटिव और जो नीक सोच को लोग इसके मैनुअल रखते हैं, मैं अप्रिशिएट करता हूँ। और आज भी उन्होंने इन चारों बहनों को यहाँ पर बुलाया ताकि हम उन्हें अप्रिशिएट कर सकें, उन्हें इनक्रेज कर सकें। ना सिर्फ उन्हें, मैं समझता हूँ कि उनके माँ बाप और उनके भाई का बड़ा रोल है कि वो इन्हें सपोर्ट करते हैं ताकि ये पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। मैं अभी इस वक्त शायद कोई बड़ी बात या कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता, लेकिन आई होप कि इन फ्यूचर लाहौर आइसिस जरूर अपने प्लान में इस बात को रखेगी कि हम किस तरह से बच्चों को गेम्स के हवाले से हम सपोर्ट कर सकें। तो हम जरूर इस बात को अपने डायसिस का एक हिस्सा बनाने की कोशिश करेंगे। तो मेरी खुदा से दुआ है कि खुदा हम सबको बड़ी बरकत दे, हिम्मत ना हारने का ठीक है। स्ट्रगल जिंदगी का एक हिस्सा है और जब हम स्ट्रगल करते रहते हैं, मैं कहता हूँ स्ट्रगल के अंदर इटसेल्फ एक जिंदगी नजर आती है। और अगर स्ट्रगल करना मतलब छोड़ दे तो उसका मतलब जिंदगी की जो रंग है, रौनक है, वो ख़त्म हो जाती है। तो मुश्किलात आती हैं आगे बढ़ने को, ठीक है, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं। हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सबको मिलकर अपने मुल्क को मजबूत करना है, उज्जवल बनाना है, इसका नाम हमने रोशन करना है, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान मेरा मुल्क है, पाकिस्तान आपका मुल्क है। और ये किसी एक कौम का, किसी एक मजहब का, चंद लोगों का पाकिस्तान नहीं है। पाकिस्तान बनाया भी हम सब ने, पाकिस्तान को कायम खुदावंद की ज़ात ने रखा है और उसमें भी हम सब की कंट्रीब्यूशन है और उसको मजबूत और मजबूत बनाने में भी हम इसी तरह से अपना किरदार अदा करते रहेंगे। मैं अपनी जानब से आप चारों बहनों को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ और दुआ करूँ कि खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और आने वाले दिनों में और कुव्वत के साथ आपको आगे बढ़ने का फसल बच दे। इमानुएल भाई, वंस अगेन थैंक यू वेरी मच आपकी सारी कावज के लिए। और मैं एक चीज़ और भी सोच रहा था कि YMCA से बनता है यंग मैंस फेलोशिप, ठीक है ना, लेकिन ये कितना खवातीन का ख्याल रखते हैं। मैं जब भी प्रोग्राम में आता हूँ, कभी पेंटिंग का, कभी स्पीच का, तो दोनों जेंडर मुझे नजर आते हैं, मेल की और फीमेल की। उन्होंने कभी नहीं सोचा कि YMCA जो है वो खवातीन के लिए काम करे, मैं मैंस में हूँ तो मैं मैंस के लिए। तो एक बैलेंस अप्रोच इमानुएल साहब की शख्सियत में हमें नजर आते हैं। इमानुएल साहब गुलाम साहब के साथ हूँ, आपको ज़िंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती गुलाम साहब आपके रखे और जो बोझ आप अपने वतन के लिए, अपने कौम के लिए रखते हैं, गुलाम साहब को हमेशा काम करें। Thank you very much. Now I would like to call Suresh Tikshit sisters come on stage to receive membership cards. Thank you.
this is, let me tell you further that this, we are awarding this honorary membership for the very first time. YMCA has been in Lahore since 1876, but this is the first time that we are honoring anybody. And I believe if these girls are getting the honor, they really deserve it. And we should all encourage them, we should all, this is a different age. I believe the communication is very important. If you can share their photographs, their profiles on your Facebook, on your Twitter account, or on whatever video you are using, on your Instagram, that would boost their careers. Please do that. वो कहते हैं चैरिटी बिगेंस एट होम. हम हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है हमारी कम्युनिटी की वो ये है कि वी डोंट रिस्पेक्ट अदर्स बट वी एक्सपेक्ट अदर्स टू रिस्पेक्ट अस. हम यही मानना चाहते हैं कि घर सब हमारी रिस्पेक्ट करें लेकिन हम दूसरों की रिस्पेक्ट नहीं करना चाहते हैं. सो आई बिलीव अगर हम उसको फोन करें एंड give them respect. If we give them respect, the whole world will also give them respect. They will know that their own people, they are standing behind them. That Pakistan stands behind them. If they are powering Pakistan, the idea just came into my mind that if their power does good, they are empowering our country, they are giving a soft image of our country. And I believe that they should be not only they should be encouraged, we should help them in every way we can. And we, I promise her that, I promise all of them that we will meet her case and take it up with the government and all quarters where we can. And since I've spent most of my life in the communication sector, I think it is doable. It can be done. We just need the willpower to do it. It can be done. And Bishop Deen Kamran has always graced us so many occasions. And as an appreciation of his support to the YMCA and his support to the many other organizations across Pakistan and across the Lahore diocese, I'm really honored. I feel that we are going to give the first life membership to Bishop Deen Kamran. And this is basically an honor that for the rest of his life he can enjoy our facilities anywhere in the world. We have YMCAs in 120 countries and hopefully we will be of some service to him and his family. Thank you, sir. मेरा नाम ट्विंकल चोहेल है और हम चारों वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हैं, पावर लिफ्टर हैं. मेरे साथ मरियम सुहेल हैं जो एशियन ब्राउन मेडलिस्ट हैं, साइबल सुहेल जिन्होंने बहुत ज़्यादा गोल्ड मेडल लिए हुए हैं, ओशेनिया पैसिफिक पावर लिफ्टिंग से भी 4 गोल्ड मेडल लिए हुए हैं, और वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर बनाने में भी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल किया, इनका किरदार है. और मेरे साथ वेरोनिका सुहेल हैं जिन्होंने यंगेस्ट एज में बहुत ज़्यादा इंटरनेशनली मेडल्स ले चुके हैं, इंटरनेशनल वेट लिफ्टर भी हैं, और मैंने एशियन गोल्ड मेडलिस्ट 2015 की भी हूँ, 2017 की 4 गोल्ड मेडल है मेरे पास, और 2018 जिसमें हम चारों बहनों ने मिलकर पार्टिसिपेट करने का भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और मेडल्स लेने का भी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया. और ये सारा जो है ये पाकिस्तान के नाम है, और मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ आज YMCA की कि उन्होंने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया और हम लोग जो एलीट क्लास प्लेयर थे उनको यहाँ पर बुला के हौसला अफजाई की. आजकल की जो हमारी यूथ है, लड़के भी और लड़कियाँ भी, उनके लिए मैं स्पेशल पैगाम देना चाहूँगी कि वो किसी भी फील्ड में आगे आए और पाकिस्तान और अपनी मेहनत
पॉवर्टी का नाम रोशन करें। हम लोग बेहद शुक्र गुजार हैं कि हम लोग YMC की गैलरी में मौजूद हैं और आप जैसे कि देख सकते हैं पीछे YMC ने हम लोगों के लिए प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है और हम लोग इनके शुक्र गुजार हैं कि ये लोग हमें अपना मेंबर बना रहे हैं। थैंक यू सो मच। मसीह खुदावन में आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम ट्विंकल छेल है और MSc स्पोर्ट्स साइंसेज की स्टूडेंट हूँ मैं और मेरा ताल्लुक लाहौर से है और मैंने 2012 से स्पोर्ट्स स्टार्ट की थी, जबकि मैंने जो पहला टूर किया था वो 2013 में कबड्डी वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट किया था और 2015 में मस्कत ओमान में जाकर मैंने पाकिस्तानी पहली वुमेन का लकब लिया और मैंने फ़र्स्ट टाइम पाकिस्तान की हिस्ट्री में गोल्ड मेडल लिया, जिसमें मेरा अपना वेट 52 kg था और मैंने 160 kg वेट उठाकर पाकिस्तान के नाम किया गोल्ड मेडल। और 2017 में मैंने 4 गोल्ड मेडल लिए ओशेनिया पैसिफिक पावर लिफ्टिंग में, जिसमें मेरा अपना वेट 72 kg था और 270 kg मैंने वेट उठाकर 4 गोल्ड मेडल लिए। और उसके बाद 2018 में दुबई में हम लोग ये एशियन पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप में, जिसमें मैंने फिर गोल्ड मेडल विन किया। 3 times मैंने गोल्ड मेडल में हैट्रिक किया और जिसमें मेरा अपना वेट 72 kg था और मैंने 370 kg वेट उठाया। और काफ़ी ज़्यादा हर्डल्स का हम लोगों को सामना करना पड़ता है, जिसमें हमें स्पॉन्सरशिप का भी होता है क्योंकि अदर्स जो गेम्स होती हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्सर किए जाते हैं, पर हम लोगों की पावर लिफ्टिंग और वेट लिफ्टिंग को ज़्यादा स्पॉन्सर्स नहीं मिलते। अभी हाल ही में मैं IPF वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप में जा रही हूँ, जो कि ऑस्टिन टेक्सास अमेरिका में हो रही है। उसमें मेरी यही अपील है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्पॉन्सर दिए जाएँ ताकि मैं पाकिस्तान का नाम और ज़्यादा रोशन कर सकूँ। मसीह में आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम मरियम सुहेल है और मैंने काफ़ी नेशनल मेडल्स लिए हुए हैं और मैंने 2018 में दुबई जाके ब्राउन मेडल लेके आई थी, पाकिस्तान के नाम किया और वापस आके हमें ISPR वालों ने नामजद किया और हमें बुलाया और काफ़ी अच्छा इशाया दिया। मैं आप सबको मेरा सलाम। मेरा नाम साइबल सुहेल है, मैं लाहौर पाकिस्तान से हूँ और मैं इंटरनेशनल पावर लिफ्टर हूँ। उसके साथ साथ मैं MPhil की स्टूडेंट हूँ। मेरा खुद का बॉडी वेट जो है वो 47 है और मैं 270 kg वेट लिफ्ट करती हूँ। 2017 में ओशिनिया पैसिफिक, जो कि सिंगापुर में पावर लिफ्टिंग की चैम्पियनशिप हुई थी, उसमें मैंने 4 गोल्ड मेडल विन किए, जिसमें मैंने 47 कैटेगरी में खेल के 200 kg वेट उठाया। इसके बाद 2018 में उस एशियन बेंच प्रेस चैंपियनशिप, जो कि दुबई में हुई थी, हम चारों बहनों ने पार्टिसिपेट भी किया और 2 bronze 2 gold medal विन किए और वर्ल्ड रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम किया। और इसके साथ साथ ISPR ने हमें प्राइड ऑफ पाकिस्तान के अवार्ड से भी नवाजा। उसके साथ साथ अभी हम लोग जो है वो IPF की जो वर्ल्ड चैम्पियनशिप होने जा रही है पावर लिफ्टिंग की, उसमें हम लोग ऑस्टिन टेक्सास USA में जा रहे हैं और ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में है कि आज तक किसी ने भी वर्ल्ड टाइटल को रिप्रेजेंट नहीं किया। मैं चाहूँगी आप सब हम लोगों को दुआ में याद रखें। थैंक यू सो मच। मेरा नाम विरोनिका सुहेल है, मैं नेशनल वेट लिफ्टर पावर लिफ्टर हूँ, वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर हूँ, एशियन गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, प्राइड ऑफ पाकिस्तान के लकम से भी ISPR ने हमें नवाजा। उसके साथ साथ मैं 2 times नेशनल गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट हूँ, 5 times नेशनल गेम्स मेडलिस्ट हूँ और मैं BS की स्टूडेंट हूँ। और उसके साथ अभी मैं रिसेंटली जा रही हूँ वर्ल्ड यूनिवर्सिटी चैम्पियनशिप खेलने के लिए और साथ में एशियन पावर लिफ्टिंग चैम्पियनशिप खेलने के लिए हांगकॉन्ग 2-3 May को, वहाँ से मैं मेडल जीत के लाऊँगा और पाकिस्तान का नाम फ़ख्र से बुलंद करूँगी। और इसमें यह है कि हमें हर्डल्स बहुत ज़्यादा आती हैं, जैसे कि पावर लिफ्टिंग नॉन ओलंपिक गेम है तो इसमें गवर्नमेंट हमें स्पॉट नहीं करती, तो हम लोगों को इस पर अपने ऑन पर जाना पड़ता है। तो इसमें यह है कि हम लोगों को डिफरेंट जो हम लोगों को स्पॉन्सर चाहिए होता है लेकिन हमें कोई स्पॉन्सर नहीं करता, तो काइंडली सबसे यही रिक्वेस्ट है कि जितने भी बड़ी कंपनीज वगैरह वो हमें स्पॉन्सर करें ताकि हम अपने मुल्क और पाकिस्तान का नाम रोशन करके आ सके। थैंक यू सो मच। मेरा नाम सोहेल जावेद खोखर है और मेरा ताल्लुक लाहौर पाकिस्तान से क्रिश्चियन फैमिली से है और थैंक्स गॉड, ये खुदावंद की ब्लेसिंग है कि मैं ये काबिल तरीन बच्चे जो मुल्क पाकिस्तान का सरमाया है, ट्विंकल सोहेल, मरियम सोहेल, सिबल सोहेल और वेरोनिका सोहेल, मैं इनका फादर हूँ और मुल्क पाकिस्तान में रहते हुए बींग ए अकलियत मैं समझता हूँ कि ये मौजज़ है यहाँ तक पहुँचना और ये एजाज़ लेने कि इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया है, इससे पहले ये नेशनल चैम्पियंस रही हैं और फिर प्राइड ऑफ पाकिस्तान का एजाज़ मिला है, ट्विंकल ने कबड्डी का वर्ल्ड कप भी खेला है, इंडो पाक के भी हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट वुमेन के भी मेडल हैं, मेडल तो खुदा उनके फजल से अदर्स बेशुमार हैं इनके पास, नेशनल इंटरनेशनल। और पाकिस्तान में रहते हुए जब भी इनका कोई टूर आता है मुल्क पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए तो पाकिस्तानी प्लेयर्स को बहुत से मसाइल हैं, जो कि मेरी गवर्नमेंट से, मौजूदा गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि माजी की गवर्नमेंट में भी यही मसाइल
दरपेश होते थे कि कोई भी प्लेयर जब उसकी ट्रेनिंग इतनी अच्छी होती थी, उसके कोच और उसकी ट्रेनिंग का एक टाइम होता है, तो जब प्लेयर को प्रोसेस में डाल दिया जाता है फिनेंशियली तौर पे, बजट के लिहाज से, तो उसे बड़ी अजियत मिलती है कि मैंने फ्रांस चैम्पियनशिप के लिए जाना है और उसे टेंशन होती है कि मुझे अभी तक कोई स्पॉन्सर या स्पोर्ट्स बोर्ड की तरफ से कन्फर्मेशन नहीं मिली। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट की पॉलिसी से, स्पोर्ट्स बोर्ड से, कि कोई भी जो विनिंग प्लेयर है, जिसकी हिस्ट्री है कि ये जब भी जाते हैं तो प्लेयर मेडल लेके आते हैं, तो ऐसे प्लेयरों की रिस्पेक्ट की जाए और उन्हें बेहतर से बेहतर सहूलतें दी जाएं जो मुल्क पाकिस्तान का झंडा सरबुलंद करते हैं और जब भी ये जाते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए बेशुमार कुर्बानियों से गुजरते हुए मुल्क पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीत के लाते हैं। तो ऐसे प्लेयर्स के लिए मैं चाहूँगा कि एक स्पेशल ट्रैक ही VIP होना चाहिए, चूँकि जिसे खुदा ने चुना है, जिससे उसकी मेहनतों से खुदा ताला उसे अजर दे रहा है, तो वो इस स्टेज पे है, तो उसे डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए।